ଏହାପରେ ସେ ଯେଉଁ ପିରିଅଡ଼ିକ୍ କ୍ଲାସିଫିକେସନରେ ମାନେ କେମିତି ଆମେ ଏଲିମେଣ୍ଟ ମାନଙ୍କର ସିମ୍ବଲ ଜାଣିବା ଯାହାର ଏଟମିକ୍ ନମ୍ବରଟା 100 କିମ୍ବା 100ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ 100 କିମ୍ବା 100ରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ହେଲେ ତାଙ୍କର ମାନେ ସିମ୍ବଲଟା IUPAC ସିଷ୍ଟମରେ IUPAC ମାନେ ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ ୟୁନିଅନ୍ ଅଫ୍ ପିଓର ଆଣ୍ଡ ଆପ୍ଲାଏଡ୍ କେମିଷ୍ଟ୍ରି ହେଲା, ତାହାରି ମାଧ୍ୟମରେ ସେମାନଙ୍କର କେମିତି ସିମ୍ବଲ ଜାଣିବା, ଯେଉଁଠି ଜିରୋ ଥିବ ହେଲା, ଜିରୋ ଜିରୋ ଯଦି କ'ଣ କହିବ ତ ଜିରୋଟା ହେଲା ତମର ନିଲ୍ ହେଲା, ନିଲ୍ରୁ କ'ଣ ହେବ ନିଲିୟମ୍, ନିଲ୍ରୁ ନିଲିୟମ୍ କିମ୍ବା ସେଇଟା ସର୍ଟକାଟ୍ରେ ଆମେ ଏନ୍ ଲେଖାଯିବ, ଜିରୋ ଯେଟା ନିଲ୍ ନିଲ୍ର ହେଲା ସର୍ଟକାଟ୍ ହେଲା ଏନ୍, ଯଦି ଏକ ଏକରେ ଯଦି ହେବ ତାହେଲେ ସେତେବେଳେ କ'ଣ ହେବ କହିଲ ୟୁନିୟମ୍, ୟୁନିୟମ୍ରୁ ୱାନ୍ ହେଲା ୟୁନି ୟୁନି, ତେଣୁ ଇଏ ହେଲା ୟୁନି ୟୁନିରୁ ୟୁ ହେଲା, ଖାଲି ୟମ୍ଟା ଲେଖିବ ଏଇଟା ନିଲିୟମ୍ ୟୁନିୟମ୍, ତାପରେ ଦୁଇରେ କ'ଣ ହେବ ବାୟମ୍, ବାୟମ୍ ହେଲା ବି, ତାପରେ ଇଏରେ କ'ଣ ତିନିରେ ହେଲା ଟ୍ରାଇମ୍, ଟ୍ରାଇମ୍ ହେଲା ଟି, ଚାରିରେ ହେଲା କ୍ୱାଡ଼ିୟମ୍, କ୍ୱାଡ଼ିୟମ୍ ହେଲା କ୍ୟୁ, ପାଞ୍ଚରେ ହେଲା ପେଣ୍ଟିୟମ୍, ପେଣ୍ଟିୟମ୍କୁ ହେଲା କେତେ ପି, ତାପରେ ସିକ୍ସରେ ହେଲା ଟେକ୍ସିୟମ୍, ଟେକ୍ସିୟମ୍ରୁ ହେବ ଏଚ୍, ସେଭେନ୍ରେ ହେଲା ସେପ୍ଟିୟମ୍, ସେପ୍ଟିୟମ୍ରେ ହେଲା ଏସ୍, ଆଠରେ ହେଲା ଅକ୍ଟିୟମ୍, ଅକ୍ଟିୟମ୍ ହେଲା ଅ, ତାପରେ ନଅରେ ହେଲା ନଅରେ ଏନିୟମ୍, ଏନିୟମ୍ ଏନିୟମ୍ ହେଲା ଇ, ଏସ୍ ଏସ୍ ସେପ୍ଟିୟମ୍ ହେଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତାହେଲେ ସିମ୍ବଲ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ ହେବ ଦେଖ, ଯାହାର ୱାନ୍ ଜିରୋ ଜିରୋ, ୱାନ୍ ଜିରୋ ଜିରୋ ହେଲେ ୟାର ସିମ୍ବଲଟା କ'ଣ ହେବ, ଏକରେ ହେଲା କ'ଣ ୟୁ, ଏବଂ ପ୍ରଥମ ଅକ୍ଷରଟା ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ ସିମ୍ବଲର ପ୍ରଥମ ଅକ୍ଷରଟା କ୍ୟାପିଟାଲ ହୁଏ, ତା ପର ଅକ୍ଷର ଗୁଡ଼ା କ'ଣ ହେବ ସ୍ମଲ ହେବ, ତେଣୁ ଏଠି ଏକରେ କ'ଣ ହେବ ୟୁ, ୟୁ ତାପରେ ଜିରୋ ଜିରୋରେ କ'ଣ ହେବ ଏନ୍, ତାପରେଟା ବି ଏନ୍ ୟୁ ଏନ୍ ଏନ୍ ହେଲା, ମାନେ ଏଇ ଏକ ପାଇଁ ହେଲା ୟୁ, ଜିରୋ ପାଇଁ ହେଲା ଏନ୍ ହେଲା, ତେଣୁ ଦୁଇଟା ଜିରୋ ମାନେ ଏନ୍ ଏନ୍ ବୁଝିପାରିଲ, ସେମିତି ଶହେ ଏକ, ଶହେ ଏକ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ୟୁ, ୟୁ ଏନ୍ ୟୁ, ଶହେ ଦୁଇ, ଶହେ ଦୁଇ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ବି, ୟୁ ଏନ୍ ବି, ତାପରେ ଶହେ ତିନି ହେଲେ କ'ଣ ହେବ ୟୁ ଏନ୍ ଟି, ଶହେ ଚାରି ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ କ୍ୟୁ, ଶହେ ପାଞ୍ଚ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ପି, ଶହେ ଛଅ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ଏସ୍, ଶହେ ସାତ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ଏସ୍, ଶହେ ଆଠ ହେଲେ ୟୁ ଏନ୍ ଓ, ଶହେ ନଅ ହେଲେ କେତେ ହେବ ୟୁ ଏନ୍ ଇ, ଏଇଭଳି ହେଲା, ତାପରେ ଶହେ ଦଶ ଯଦି ହେଲା କ'ଣ ହେବ ୟୁ ୟୁ ଏନ୍, ଶହେ ଏଗାର ହେଲେ କ'ଣ ହେବ ୟୁ ୟୁ ୟୁ, ଶହେ ବାର ହେଲେ ୟୁ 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 ବି, ଶହେ ତେର ହେଲେ ୟୁ ୟୁ ଟି, ଶହେ ଚଉଦ ହେଲେ ୟୁ ୟୁ କ୍ୟୁ, ଶହେ ପନ୍ଦର ହେଲେ ୟୁ ୟୁ ପି,
सोहे सोलो दे यू यू एच सोहे सत्रो दे यू यू एस सोहे अठारे हाँ यू यू ओ ठाकरे सोहे उन्हें क्या होगा ना सब समुदाय का एलिमेंट सब अठारा तब सब अठारा बजे दे ती पीरियड टेबल समुदाय एलिमेंट संख्या तो सब अठारा तब सब अठारा बजे तो हो गया ती है ना ताबरे लिमोजी Advantages and disadvantages of advantages and disadvantages of modern periodic table. एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस कौन सा तो मने पका हाइड्रोजन का छाड़ हाइड्रोजन का तो पोजीशन का कंट्रोवर्शियल एपटे गेलो पहिले से पडो नै परबो ता अन्य उडा समझ अछि लिथियम एड बेरिलियम ए सोडियम पोटेशियम रुबिडियम सीजियम फ्रांसियम एला हम बेरिलियम मैग्नीशियम कैल्शियम स्ट्रोंसियम बेरियम रेडियम तापरे ए कोन हो स्कैंडियम टाइटेनियम वैनेडियम क्रोमियम मैंगनीज आयरन कॉपर निकेल कॉपर जिंक हला तापरे एनी कोन गैलियम एथि बोरॉन अपुरोल बोरॉन एल्युमिनियम हला एथि कोन हो इंडियम कैलियम एगुटा बर्न पर कौन हुए सिलिकन सिलिकन सरी कार्बन सिलिकन जर्मानियम टीन लेड है नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर्सेनिक एंटीमोनी ग्रीष्म एटी ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम टेलुरियम पोलोनियम एटी थोरिन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन एस्टाटिन हीलियम नियॉन आर्गन क्रिप्टन ज़ेनॉन रेडॉन है एडवांटेजेस फर्स्ट है कौन जे दी In modern periodic table, the elements are arranged with increasing order of atomic number. It is easy to arrange the elements with increasing order of atomic number. Atomic number on the side of the solid atomic number on the side of the solid atomic number on the atomic mass is in the way charge, but hydrogen egg, helium, and charge. Lithium, and ତାମାନେ ସେଟା କଣ ଠିକ କ୍ରମ ଅନୁସାରେ ନୁହେଁ ଏପଟ ସେପଟ ଅଛି ତେଣୁ ଏଟମ ନମ୍ବର ଅନୁସାରେ ସଜାଡ଼ିକି ଲେଖିବାଟା ବେଶୀ ସହଜ ହେଲା ସିଏ ଗୋଟେ ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ ଆଉ କ'ଣ ଇନ୍ ମଡର୍ନ ପିରିଡିକ୍ ଟେବୁଲ ଦି ଏଲିମେଣ୍ଟସ ଇନ୍ ଏ ପାର୍ଟିକୁଲାର ଗ୍ରୁପ୍ ହେଭ୍ ସିମିଲାର ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ କନଫିଗରେସନଟା ସମସ୍ତଙ୍କର ଏକା ଭଳିଆ କିନ୍ତୁ ଦେଖ
एक नंबर ग्रुप जे माने रहबे यार सॉरी बा बहुत रे लिथियम रो इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशनटा सॉरी बा 1s2 2s1 2s1 सो यार 3s1 4s1 5s1 6s1 7s1 यार 2s2 ये 3s2 ये हला 4s2 5s2 6s2 7s2 एटे जे जो ग्रुप रहथिबो इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशनटा सिमिलर केवल एटा को छाडी दे जे हीलियमटा को छाडी दे आउ एक्सेप्ट हीलियम हला आउ समस्त अलकण हो दी इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशन इन ए पार्टिकुलर ग्रुप इज सिमिलर हला ये उटा एडवांटेज आउ कम जे इन मॉडर्न पीरियडिक टेबल दी मेटल्स आर प्रेजेंट ऑन लेफ्ट हैंड साइड एंड नॉन मेटल्स आर प्रेजेंट ऑन राइट हैंड साइड बाहरपटेला सबटा मेटल लागत हला सबटा मेटल लागत एवं तो मॉडर्न पीरियडिक टेबल देखिबो ओने जिगजैग लाइन आसी ए भलिया ए भलिया देखछन ह ए टाइप रसी चलो ए जो जिगजैग लाइन रो लेफ्ट हैंड साइड उडा मेटल राइट हैंड साइड उडा नॉन मेटल आ ए जो जिगजैग लाइन भीतर जणा लेबो से उडा हेबो मेटल ताले इन मॉडर्न पीरियडिक टेबल द मेटल्स आर सेपरेटेड फ्रॉम नॉन मेटल्स द मेटल्स आर प्रेजेंट ऑन लेफ्ट हैंड साइड एंड नॉन मेटल्स आर प्रेजेंट ऑन राइट हैंड साइड ये उडे रिप्रेजेंटेशन आप कौन जे इन मॉडर्न पीरियडिक टेबल द एलिमेंट्स आर डिवाइडेड इनटू डिफरेंट ब्लॉक्स डिफरेंट ब्लॉक्स दैट इज एस ब्लॉक ई ब्लॉक डी ब्लॉक एंड एफ ब्लॉक तंको लास्ट क्लास में कहा जाता था These two groups are known as S block element, these are B block element, these are D block elements, and there are two series at the bottom of the periodic table which are F block elements. So, the elements are divided into different blocks. So, block on the side of division is a simple advantage. How come? There is a gradual change in the periodic properties. इन द पीरियडिक टेबल मॉडर्न पीरियडिक टेबल रे जो एलिमेंट गुटे को समराइज लिखा है से माने कर ग्रेजुअल चेंज हो जो पीरियडिक प्रॉपर्टीज का बाहर नाम को बोले जो कोन सी प्रॉपर्टी बड़ी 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 जदी जीव तल को बोले कमी कमी आसी जो प्रॉपर्टी ता जो बाहर नाम बोले बड़ी बड़ी जीव एडा तल को आसे कमी कमी आसे जो उडा तल बाहर नाम बोले कमी कमी जीव तल को बोले बड़ी बड़ी जीव ए जे हला दैट इज ग्रेजुअल चेंज इन द पीरियडिक प्रॉपर्टीज इन द periodic table in the modern periodic table. So these are the different advantages of the modern periodic table. Then disadvantages. Disadvantages come. Prathamela, in modern periodic table, the position of hydrogen is controversial because hydrogen shows both the properties of 1a group and 7a group. एक नंबर ग्रुप लोग एलिमेंट वाले को सही पर प्रॉपर्टीज जिंदी देखा है ना एमआर को सही पर जिंदी प्रॉपर्टी देखे हो एमआर को सही पर प्रॉपर्टी सिंपल देखे हो ना सम प्रॉपर्टीज ऑफ हाइड्रोजन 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 रिजेंबल्स विद द वन ए ग्रुप एलिमेंट्स एंड सम प्रॉपर्टीज ऑफ हाइड्रोजन रिजेंबल विद द हैलोजन्स माने किसी प्रॉपर्टी तो वाने ग्रुप सहित सिमिलर होछु किछि प्रॉपर्टी तो 7a ग्रुप सहित सिमिलर होछु तो सो दी प्रॉपर्टीज सीन दी प्रॉपर्टीज ऑफ हाइड्रोजन एवं सब प्रॉपर्टी गुडा आको सहित भी समान देखै को समान को सहित भी समान देखै हो किछि किछि प्रॉपर्टी आको सहित देखै हो समान आ भी किछि प्रॉपर्टी ताको सहित देखै हो समान तो सो हाइड्रोजन कैन बी प्लेस्ड अलोंग विथ 1a ग्रुप एलिमेंट्स और 7a ग्रुप एलिमेंट्स एथि भी रखि पाइला सेथि भी रखि पाइला तो सो द पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन इज कंट्रोवर्शियल सेथि भाई हाइड्रोजन पोजीशन टा कंट्रोवर्शियल और आउट हैला द पोजीशन ऑफ हीलियम इज आल्सो कंट्रोवर्शियल जे अकॉर्डिंग टू द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन कांसेप्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन कांसेप्ट अनुसार कौन द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ द एलिमेंट्स आर सिमिलर इन ए पर्टिकुलर ग्रुप गुटे पर्टिकुलर ग्रुप रे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन टा सिमिलर से दृष्टि ता माने हीलियम शुड बी प्लेस्ड अलोंग विथ बेरियम बेरियम ए जगह में रहबा कथा नियम अनुसार बेरियम रो एटम नंबर ला 2 या 1s2 या सॉरी बते या सॉरी बते 2s2 रे
यार सरियो 3s2 रे ए बलिया ताले हीलियमटा रहबा कथा बेरिलियम उपरे बाय द प्रॉपर्टीज ऑफ हीलियम इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम 2s2 रे ए माने कथा अलगा पूरा एंड द प्रॉपर्टीज ऑफ हीलियम इज सिमिलर टू द प्रॉपर्टीज ऑफ माने जीरो ग्रुप एलिमेंट्स ए माने को सहित समान प्रॉपर्टीज तो सो हाइड्रोजन इज हीलियम इज प्लेस्ड इन जीरो ग्रुप इंस्टेड ऑफ 2s2 ए ग्रुप रे नो रहिके से ग्रुप रे रखा तो ये भी गुटे फुल कांसेप्ट हो ता परे आ गुटे को इन मॉडर्न पीरियोडिक टेबल द माने कोन एफ लोक एलिमेंट्स आर नॉट प्रेजेंट इन द मेन बॉडी ये जो मेन बॉडी रे नो रहिके कोन रे तोरे ताको दीटा सीरीज रे रखा छै तो सेठी माने आम रहिबा कथा मोर एई ग्रुप टा रे सो एई पीरियड टा रे 32 एलिमेंट एडी 32 एलिमेंट तार से 32 एलिमेंट 32 रहिबा कथा किंतु सेठी न रखि के तजे अलगा जगह रखा छै ये भी डिसएडवांटेज भी दिबो त दिस आर द डिफरेंट डिसएडवांटेजेस ऑफ मॉडर्न पीरियडिक टेबल बुझि गेल देन वेरिएशन ऑफ पीरियडिक प्रॉपर्टीज इन द पीरियडिक टेबल पीरियडिक प्रॉपर्टीज ला किंतु वेरिएशन हुए वेरिएशन ऑफ पीरियडिक प्रॉपर्टीज इन द पीरियडिक टेबल एक रहला इलेक्ट्रॉनिक अपडेट इलेक्ट्रॉनिक हासला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन देखो ए रहला एलोंगा पीरियड को हम देखिबा हमें वो सेकंड पीरियड को था कंसर्न करेंगे सेकंड पीरियड लिथियम अछि फास्ट लिथियम एटम नंबर के प्रति यार इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न ला 1s2 2s1 लिथियम परे बेरिलियम बेरिलियम रे 4 यार नेला 1s2 2s2 बेरिलियम परे बोरोन बोरोन ला 5 इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न ला 1s2 2s2 2p1 नेगी ताले एम यार देखो लिथियम रो वैलेंस इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न ला 2s1 यार ला 2s2 यार रो 2s2 2p1 ए भलिया नेगी तो इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न डा एका माने सिमिलर होता डिफरेंट होनी बेल इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न एवं घर सिमिलर होछि ना डिफरेंट होछि डिफरेंट ताले इन ए पीरियड एल ऑफ द पीरियड द इलेक्ट्रॉनिक कंसर्न ऑफ द एलिमेंट्स आर डिफरेंट हला तबरे सेकंड रे डाउन द ग्रुप ग्रुप रे में कौन आवर लिथियम तल के थाय लिथियम रहला 1s2 2s1 लिथियम तो के होता है सोडियम सोडियम रहला एटम नंबर 11 तार इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन हला 1s2 2s2 2p6 3s1 ताको के रहला पोटेशियम पोटेशियम एटम नंबर के 19 इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन केते 1s2 2s2 2p6 3s2
Atomic radius depends.
एटॉमिक रेडियस डिपेंड्स को को फैक्टर डिपेंड को जो फर्स्ट हैला एक रे हैला और नंबर ऑफ द सेल नंबर ऑफ द सेल देखो मैंने कहा जो मुझे लिथियम लेली लिथियम रेटर में ना थी यार दो एक तो ना एक ही कितनी रहेगा सोडियम ब्लड को कितना सेल है ना तीन का तो ना तीन का सेल माने एक व्यक्ति के लागे डियर आपको लिथियम का बॉर्डर कोडा होती कोडा सानो होती लिथियम का बड़ा होती ना सोडियम का बड़ा होती सोडियम का बड़ा होती ताले जब तक सेल नंबर बढ़ी जीवो सही कैसे से कौन होगा ताकि ना एटॉमिक साइज भी बढ़ी जीवो मतलब एटॉमिक रेडियस बढ़ी जीवो मतलब एटॉमिक साइज भी बढ़ी जीवो तो सो दी एटॉमिक साइज और एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस विद दी नंबर ऑफ सेल जहाँ पे होती को तब निश्चित भाव एटॉमिक रेडियस का बढ़ो चला तब दो नंबर है ना मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियस चार्ज magnitude of nuclear charge देखो magnitude of nuclear charge को भी कितनी डिफरेंट करें if cell number remains constant जो भी cell number का constant था if cell number remains constant then the atomic radius decreases with increase in the magnitude of nuclear charge atomic radius ta kami jibo magnitude of nuclear charge jodi badhi jae kimti dekho mone kar jo mu period kotha nebi lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen thorium e type ko gala lithium ra hela 2 1 3 atom number 3 2 1 ya hela दुई दुई चार है दुई तीन चार है दुई चार चार है दुई पाँच चार है दुई छः चार है दुई सात है ये सेल नंबर का के एल के एल के एल के एल के एल एम दुईटा सेल समस्त सेल नंबर का फिक्स रहा सेल नंबर तो फिक्स रहा तो प्रत्येक स्टेप न्यूक्लियर चार्ज माने न्यूक्लियस भीतर चार्ज का होगा प्रोटॉन तो प्रोटॉन का संख्या का प्रत्येक स्टेप में बड़ी बड़ी जीव एथिल तीनटा प्रोटॉन तीनटा इलेक्ट्रॉन एथि चारटा प्रोटॉन चारटा इलेक्ट्रॉन एथि पाँचटा प्रोटॉन पाँचटा इलेक्ट्रॉन ई भले तबर गुटे इलेक्ट्रॉन एथि जत बढ़ु छी गुटे प्रोटॉन भी बढ़ु छी इलेक्ट्रॉन का स्ट्रेंथ का यदि एक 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 दोरा जाए प्रोटॉन का स्ट्रेंथ का केते प्रोटॉन स्ट्रेंथ एक है ताकि 1837 गुना अधिक अधिक कहना मास ऑफ ए प्रोटॉन इज 1837 टाइम्स मोर देन द मास ऑफ वन इलेक्ट्रॉन नहीं ताले जते बेले एथि गुटे स्ट्रेंथ माने एक यूनिट स्ट्रेंथ बढ़ला एथि 1837 यूनिट स्ट्रेंथ बढ़ला एथि गुटे स्ट्रेंथ बढ़ला लो एथि 1837 यूनिट प्रोटॉन स्ट्रेंथ बढ़ला तल फसल अट्रैक्शन का आस्ते आस्ते अधिक हो ना कम कम हो ना समान रहे मन बुझ पा धरा जाओ हमें गुटे गुटे जगह दे माने कौन तीन जन बड़ लोग अच्छे है तीन जन बड़ लोग अच्छे थे एवं ये तीन जन छोटे पिला अच्छे बर्तमान ये बड़ लोग माने छोटे पिला निज आगे काम थे सेमाने के मन को निज आगे काम थे है बुझ पा मान उभय उभय टाण थे ये गोटे छोट पा रहा एपट को आउ गए छोट पा रहा तीन जन बड़ लोक अच्छा तीन जन छोट पा अच्छा छोट पा सैड में गोटे छोट पा गला बड़ लोक सैड को आउ गए छोट पा आस बर्तमान कौन हम कहल आगू जी भर एट्रैक्शन हम तुम से कारण सेपटे जहाँ एड करपटे भी एड कर सामान कर मन कर जो ये छोट पा को आम नहीं बड़ लोक गोटे नहीं जाता बड़ लोक जब नहीं जावा सेपट छोट पाटा एक्सट्रा रहा एपट बड़ लोकटा एक्सट्रा तो सही केस कौन हम एट्रैक्शन बेसी आपको स्ट्रेन्थ अधिक हो स्ट्रेन्थ जब अधिक होगा तो बेसी पर्सेंट निजी आड़ आ
বুঝলো হলো তাহলে যেতে স্টেট তাহলে কোন হচ্ছে যেতে প্রোটন সংখ্যা বড়িব সেটা অ্যাট্রাকশন বড়ি অ্যাট্রাকশন যদি বড়িব তাহলে নিউক্লিয়াসটা নিউক্লিয়াস পাখক আসবে না ইলেকট্রন না দূরে পড়ে পাখক আসবে তাহলে সো দি হেটেরোজেনিয়াস ডিক্রিজেস উইথ ইনক্রিজ ইন দি ম্যাগনিটিউড অফ নিউক্লিয়াস চার্জ ইফ সেল নাম্বার ইজ কনস্ট্যান্ট যদি সেল নাম্বারটা কনস্ট্যান্ট থাকে হলো তাহলে ইফ সেল নাম্বার ইজ কনস্ট্যান্ট দেন দিস অ্যাটমিক রেডিয়াস ইনক্রিজেস সো ডিক্রিজেস উইথ ইনক্রিজ ইন দি ম্যাগনিটিউড অফ নিউক্লিয়াস চার্জ বুঝলো তাহলে ভেরিয়েশন অফ অ্যাটমিক রেডিয়াস ইন দি পিরিয়ডিক টেবিল পিরিয়ডিক টেবিল তাহলে কেমিতি ভেরিয়েশন হবে যে পিরিয়ডে গলে কোন হবে এবং গ্রুপে তো কল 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 আসলে কোন হবে পিরিয়ডে গলে কোন হবে তাহলে অনুমান কর পিরিয়ডে গলে ইন এ পিরিয়ড দি সেল নাম্বার ইজ কনস্ট্যান্ট সেল নাম্বারটা কনস্ট্যান্ট হচ্ছে সেল নাম্বার ইজ কনস্ট্যান্ট বাট দেয়ার ইজ ইনক্রিজ ইন ম্যাগনিটিউড অফ নিউক্লিয়ার চার্জ সো দি অ্যাটম রেডিয়াস ডিক্রিজেস উইথ ইনক্রিজ ইন ম্যাগনিটিউড অফ নিউক্লিয়ার চার্জ তো অ্যাটম রেডিয়াসটা আস্তে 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 কোন হবে কমি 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 যাব উইথ ম্যাগনিটিউড অফ নিউক্লিয়ার চার্জ বুঝে গেল হ্যাঁ তাহলে তাহলে লিথিয়ামের যদি এমনি গোটে বড় অ্যাটম থাকিব হ্যাঁ বেলি লেভেলকে কোণ হবে কহিল টিকে ছোট হবে বরন বেলকে আর টিকে ছোট হবে কার্বন বেলকে আর টিকে ছোট হবে নাইট্রোজেন বেলকে আর টিকে ছোট হবে অক্সিজেন বেলকে আর টিকে ছোট হবে এই টাইপের আস্তে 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 কোণ হবে ছোট হয়ে হয়ে চালিব বুঝতে পারল তো বর্তমান তর্ক তল যা তর্ক তল বলে লিথিয়াম তর্ক কিয়ে থাকে লিথিয়াম তর্ক কিয়ে থাকে সোডিয়াম থাকে সোডিয়ামর এটি দেখ লিথিয়ামর তিনটা সেল সোডিয়ামর তিনটা সেল পটাসিয়ামর চারটা সেল তাহলে অ্যাটম রেডিয়াসটা কোণ হবে তর্ক তল বলে বড়ি বড়ি যাব না কমি কমে যাব বড়ি বড়ি যাব তাহলে সো ডাউন দি গ্রুপ দি অ্যাটম রেডিয়াস অফ দি এলিমেন্ট ইনক্রিজেস তর্ক তল বলে এভাবে কোণ হবে এটা ছোট ছিল তারপর তর্ক বলে আর টিকে বড়লা তারপর বলে আর টিকে বড়লা ডাউন দি গ্রুপ দি অ্যাটম রেডিয়াস অফ দি এলিমেন্ট গ্রাজুয়ালি ইনক্রিজেস বুঝে গেল তো তাহলে then the দেখো the atomic radius of the element actually cannot be determined accurately determination করি হবে কোন পাই করি হবে যে due to the following reasons সে রিজন গুডা কোন গুডা হলা an atom cannot be isolated গুটে atom কো অলগা করিবা সহজ কথা না গুটে atom কো আমি অলগা করি পাইবা নি তো তার রেডিয়াস মাপি হবে সে উত্তর আছে আউ যদি রিজন হলা কোন যে দি ভ্যালেন্স ইলেকট্রন অফ ওয়ান অ্যাটম ইজ ডিস্টার্ব বাই দ্য নিউক্লিয়াস অফ দি নিয়ার অ্যাটম মানে ধরে যাও ইয়ে গোটে অ্যাটম অছি আউ গোটে অ্যাটম হলা আপাতরে অছি দিনা সেটা একটা ভাবে অ্যাটম অছি ইয়ার নিউক্লিয়াসটা এমনি ধরে যাও তোমার যাচ্ছি সে নিউক্লিয়াস ইলেকট্রনটা নিউক্লিয়াসের ব্যাপারে এমনি ধরে যাও বলুছি যাতে এই জায়গায় পৌঁছে যাব এই নিউক্লিয়াস ডিস্টেন্স যেতিকি এই নিউক্লিয়াস ডিস্টেন্স যেতিকি তো ইয়ে কি কারণ হচ্ছে সে বিষয়ে কাটি না যায় সে কাটি সেটা কোন হবে তাকে ভিতরে কোন হবে দি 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 জন কো দি আর যদি কাটিবে সে সেটা ইলেকট্রন পজিশনটা ডিস্টার্ব হয়ে যাবে যেমনি দুইটা ধরে যখন তুমি চুম্বক নিয়েছো সমান স্ট্রেংথ রে চুম্বক দুরিয়া দুরিয়া রেখেছো সে তাকে ভিতরে অ্যাট্রাকশন যদি হল তো গোটে কন্টাক্ট আমি ঝুলেবা ঠিক মধ্যে জায়গায় ঠিক মধ্যে জায়গায় যদি ইয়ে বি টান পারিব সে বি টান পারিব যত দুই আর দুই জন সাথে কাটিবে সেটা কোণ হবে এমনি কটাটা যদি কোণ হবে সেলিং হবে যদি ঠিক সেই ভাবে কথা তেমনি দি পজিশন অফ ওয়ান ইলেকট্রন ইজ ডিস্টার্ব বাই দ্য নিউক্লিয়াস অফ দ্য নিয়ার অ্যাটম মানে দি পজিশন অফ দি ভ্যালেন্স ইলেকট্রন অফ ওয়ান অ্যাটম ইজ ডিস্টার্ব বাই দ্য নিউক্লিয়াস অফ দ্য সারাউন্ডিং অ্যাটম ইয়ে গোটে রিজিন আউ গোটে রিজিন হলা অ্যাকর্ডিং টু অনসার্টেনিটি প্রিন্সিপল অনসার্টেনিটি প্রিন্সিপল অনুসারে কোণ দি পজিশন অফ ইলেকট্রন ক্যান নট বি ডিটারমাইন্ড হ্যাঁ পজিশন অফ মোমেন্টম একা সাথে মাপি হই তেমন তা মানে পজিশনটা জানিবাটা সহজ হবে হ্যাঁ তাহলে সো ডিউ টু দিজ রিজনস দি
atomic radius of the elements cannot be determined accurately. However, the atomic radius is determined in three different ways. कौन-कौन से बड़ा हला आयनिक रेडियस मतलब एटॉमिक रेडियस तक एटॉमिक रेडियस में कोई गिरी तरह को आयनिक रेडियस कोवलेंट रेडियस एंड हाइड्रोजन रेडियस ये तीन का हुए रे से बड़ा को कहा जाए तो प्रथम है आयनिक रेडियस कौन ये रहला आयनिक रेडियस तक कौन लगता उड़ा आय the distance between the center of the nucleus and the last electron density of an ion gude ion ro last electron density our nucleus bitre je the distance seta ko kon kahala ionic radius mone kora eta hala kon positive ion e hala je positive ion ye mone kora je negative ion hala jabo ebo eta hala gude positive ion ro ये पॉजिटिव है चला नेगेटिव है पॉजिटिव आयन रो इधर पॉजिटिव आयन का क्या और तार लास्ट इलेक्ट्रॉन ये हो गया हमारा जो अच्छा तो न्यूक्लियस और लास्ट इलेक्ट्रॉन जितने जितनी डिस्टेंस से इधर कौन सा है जो तार है आयनिक रेडियस नेगेटिव आयन जैसे हम भी न्यूक्लियस और लास्ट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जितने जितनी डिस्टेंस तक कौन सा है जो तार रेडियस तब सो दी आयनिक रेडियस आर टू टाइप्स गोटे पॉजिटिव आयन आउ नेगेटिव आयन तो पॉजिटिव आयन को आसिबो कोन पॉजिटिव आयन ताको तो केटायन को जाय ना एनायन को जाय तो आ को ही छे बता जे मने का जो मुनली है एनएसएल तली एन प्लस प्लस सीएल माइनस आई नीड टू एन प्लस का केटायन ना सीएल सीएल माइनस का केटायन है एन प्लस का केटा जरा पॉजिटिव आयन का केटा तेरा नेगेटिव आयन का एम एन आयन हला ताले सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ रेडियस दोस आर आयनिक रेडियस दोस आर केटायनिक रेडियस एंड एनायनिक रेडियस हला ताले एक्स यदि उटे न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन हला एक्स यदि उटे न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन हला एटी कोन हो एक्स प्लस हला प्लस यदि उटे इलेक्ट्रॉन लॉस हो तो एटा हला केटायन केटायन रूप आप एक केटायनिक रेडियस सिंपली x द्वारा जो गोटे न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन हला आकु गोटे इलेक्ट्रॉन जदि हम ऐड करबा तले कि कोन हो x माइनस हो तो x माइनस हो एटा कोन को आजो एटा हला n माइनस n माइनस बना आसलो कोन को n आयनिक रेडियस येला x माइनस हला n n माइनस आसलो n आयनिक रेडियस तले ए जो केटायनिक रेडियस और n आयनिक रेडियस इमान को तो बड़ो किए सान किए हम देखो मन कर जो मु नेली जे एटी 15 टा करत धरा जे एटी जदी 15 टा करत एटी कोन हो गेल 15 टा इले न एटी जदी 15 टा करत एटी केतका इले पर गेल एटी प्लस अछि प्लस माने इलेक्ट्रॉन के लॉस कला करै छै ना गेन कला करै छै ना प्लस कला तले टी इलेक्ट्रॉन सुन के कते हो 14 ना तो एथिला 14 टा इलेक्ट्रॉन एथि तो से 15 टा प्रोटॉन एथि इलेक्ट्रॉन कते हो 16 टा 16 टा हो इलेक्ट्रॉन हला 16 टा इलेक्ट्रॉन हो बुझ पाल वर्तमान एथि 15 टा प्रोटॉन 15 टा इलेक्ट्रॉन को काढबो एथि 15 टा प्रोटॉन 14 टा इलेक्ट्रॉन काढबो एथि 15 टा प्रोटॉन 16 टा इलेक्ट्रॉन काढबो केट पसरे टेंशन ना सबटी बेसी हो केट सब को कम हो हो आब आब कथन कह दे जे एटा काले कन्फ्यूजन हे जो धरा जाउ गुटे सुता रे गुटे सुता ने गुटे स्प्रिंग द्वारा किबा जो इलास्टिक सुता इलास्टिक न जान छबो हां इलास्टिक दौड़ी जाउ इलास्टिक दौड़ी रे माने कह जे मो गुटे जागा रे 14 टा गुणी को बांधी छी समान समान साइज समान वेट को गुणी आ गुटे रे 15 टा गुणी को बांधी छी आ गुटे 16 टा गुणी को बांधी छी ବିତଳ ଦେଖ ମାନେ ତିନିଟା ମୁଁ ଇଲାଷ୍ଟିକ ସୂତା ଇଲାଷ୍ଟିକ ଦୌଡ଼ି ନେଲି ସବୁଗୁଡ଼ା ଇକ୍ୱାଲ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍କର ଇକ୍ୱାଲ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସର ଏବଂ ଗୋଟେ 14 ଗୁଡ଼ି ବାନ୍ଧିଛି ଗୋଟେ 15 ଗୁଡ଼ି ବାନ୍ଧିଛି ଗୋଟେ 16 ଗୁଡ଼ି ବାନ୍ଧିଛି ଏଇଟା ଯେମିତି ଅଛି ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ 14 15 16 ଗୁଡ଼ି ବାନ୍ଧିଛି ଗୁଡ଼ି ବାନ୍ଧିଲା ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏମିତି ଏମିତି ବୁଲେଇଲି ବୁଲେଇଲେ କେଉଁଟା ବେଶୀ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସକୁ ଯିବେ କହିଲ ଯେହେତୁ 16 ଯିବ କେଡ଼ା କମ୍ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସରେ ରହିବ 14 ତା ମାନେ
मोर एट्रैक्शन बेसी रहिला के 14 तेनु से जते इलेक्ट्रॉन संख्या कमी जीव सेई गैस रे कोन हो कहलो फॉस्फोर एट्रैक्शन ना बेसी हो तब जते इलेक्ट्रॉन संख्या अधिक हो तदर फॉस्फोर एट्रैक्शन ना कमी जीव तले सो दिस हाइज ऑफ द कैटायन इज ऑलवेज लेस देन न्यूट्रल इलेक्ट्रॉन एंड इज ऑलवेज लेस देन नेगेटिव तले सो इलेक्ट्रॉन जंच हाइज ऑफ x plus is less than x minus size of x plus less than x minus then it is the it will be short question pade explain why the size of x plus is less than x minus hala bartaman activate kari mano ye activate kari question mun next class re debi kalau kamu mau ngepot kamu mau next class itu harus sadar ini, kalau apa dia, kamu tuh dia perlu, karena agi udah jelas malah, kau hal ini jelas. ये भी टाइम को से भी टाइम को भाई का इलेक्ट्रॉन ये तो ताको भीतर जो एठे देखो या एठे बीटा इलेक्ट्रॉन रह लेजो तो ये न्यूक्लियस भी टाइम को से न्यूक्लियस भी टाइम को तो वो एटम की मध्य रे रही थी तो ए डिस्टेंस तक कौन को आ जाए तो ये तक को आ जाए तो फैल कर रेडियस है ना तो कोवेलेंट रेडियस कौन कोवेलेंट रेडियस है हाफ ऑफ द डिस्टेंस ओके फोटोनोवा समान ए फोटोन ले भी जति डिस्टेंस ए फोटोन ले भी सदी ले एक आदमी से को हल रे है तो एवो सिमिलर एटम हे जो दरकार अलग अलग एटम ले हो जे एक एटम माने एटा हाइड्रोजन हे जो दरकार किंबा एटा क्लोरीन हे दरकार किंतु गुटे एच गुटे सेल ले से जाके डिफाइन करी हो वाला बुझे लो ओ ताले कोवल रेडियस इज डिफाइंड एज हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्ली ऑफ टू कोवेलेंटली बॉन्डेड एटम्स कोवेलेंट बॉन्डेड सिमिलर एटम्स तो टू कोवेलेंटली बॉन्डेड सिमिलर एटम्स इज नोन एज द कोवेलेंट रेडियस अब फिर बोल देखो हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्ली ऑफ न्यूक्लियस ऑफ बोलते हैं न्यूक्ली है हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्ली ऑफ टू कोवेलेंटली बॉन्डेड सिमिलर एटम्स इज नोन एज इट्स कोवेलेंट रेडियस वैंडरवाल रेडियस केडा कहो वैंडरवाल रेडियस है ये गोटे मलिकुल आ गोटे मलिकुल भी आसो आ गोटे मलिकुल ताको भितर कोन हो गेलो ये गोटे आका करते किछ बोन नथिबो किंतु आका करे बोन छियो तो एक ही जो डिस्टेंस ताको आकर हाफ डिस्टेंस ताको कोन कोन जो एटा कोन कोन जो तो फंडरल रेडियस हला एटा हला फंडरल रेडियस तले फंडरल रेडियस डेफिनेशन कोन हो फंडरल रेडियस डेफिनेशन हला हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्लियस ऑफ टू नॉन बॉन्डेड एटम्स इफ एसोसिएटेड विद बॉन्ड नाइन मीन टू नॉन बॉन्डेड एटम्स ऑफ टू एडजेसेंट मॉलिक्यूल्स इज नोन एज द वैंडरवाल रेडियस हाफ ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्लियस ऑफ टू नॉन बॉन्डेड एटम्स ऑफ टू एडजेसेंट मॉलिक्यूल्स इज नोन एज वैंडरवाल रेडियस ताले एई मान को भीतर कहलो कोवेलेंट रेडियस टा बडो होना वैंडरवाल रेडियस टा बडो होना फ्रैक्शन खाचो हां एतो कोवेलेंट प्रथम एतो तो इंटरसेक्शन होइला तो एटा तो छुटी आइ जाय तो एतो कॉमन डिस्टेंस होइला एतो किछ कॉमन डिस्टेंस नाही
ये भाभी जी दिन को देखी को और देखा हो गया तो हैंडलर रेडियस इज ऑलवेज मोर देन द कोऑर्डिनेट रेडियस बिकॉज़ इन ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट मॉलिक्यूल सम कॉमन स्पेस इज प्रेजेंट इन बिटवीन द टू एटम्स डी टाइप का इसमें कॉमन स्पेस रही है बट देयर इज नो कॉमन स्पेस बिटवीन द टू एडजेसेंट एटम्स ऑफ टू एडजेसेंट मॉलिक्यूल डीटा एडजेसेंट मॉलिक्यूल और एडजेसेंट एटम भीतर किसी कॉमन स्पेस ना है सो द वैन डेर वाल्स रेडियस इज ऑलवेज मोर देन द कोवेलेंट रेडियस हला नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन गुडा कहिबो।